Good morning, roomies. So today we are going to start with chapter number 8, Indian subcontinent of social science. So open your books and read from page number 70. First, we are going to start with the keywords. First is subcontinent. A large part of a continent. Here, it refers to the area of Pakistan, India, Nepal, Bhutan, Bangladesh, and Sri Lanka. Stretching, extending, barren, too poor to produce much or unproductive. Inhabited, settled, occupied. Okay, so these are the four important keywords in this chapter which you have to learn. Location. India is located in the southern part of the continent of Asia. As we have read in the previous chapters also about the India in Asia, when we read about the important continents in the world. Padha tha na hum sab ne Asia ke bare mein? So India is located in the southern part of the continent Asia. India is surrounded by Pakistan and Afghanistan in the northwest, China, Bhutan and Nepal in the north, Myanmar and Bangladesh in the east, and Sri Lanka and Maldives in the south. So India kin kin country se surrounded hai, ab hum padhenge isko. पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान इंडिया के नॉर्थ वेस्ट में है. हम देखेंगे अगर वर्ल्ड मैप तो हमें दिख रहा है ना, ये मैप ऑफ एशिया आपको दिख रहा है अपने बुक्स में भी और स्क्रीन पे भी. सो यू कैन सी पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान एट द नॉर्थ वेस्ट साइड. यस, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नॉर्थ, एक्सट्रीम नॉर्थ. यू कैन सी चाइना, भूटान एंड नेपाल. वी कैन सी राइट, म्यांमार एंड बांग्लादेश आर इन द ईस्ट. And in the east, when we go to the east side of India, you can see Bangladesh and Myanmar. And now let's move on to the southern area. We can see Sri Lanka. Yeah, Sri Lanka and Maldives are in the south. Okay, let's move on to the next topic. Landforms in India. All landforms that the earth has are found in our country India. They are rivers, seas and oceans, ponds and lakes, waterfalls, valleys, mountains, plains, plateaus, deserts and islands. So jitne bhi different types of landforms earth par hain wo sare hamari country mein hain, like lakes, rivers, sea, oceans, ponds, mountains, valleys, plains, deserts, island. ये सब इंडिया में दिखते हैं हमें. We all can see these types of landforms in India. These are known as the physical features of India. ये इंडिया के क्या हैं? Physical features हैं. According to the landform, India is divided into 6 physical divisions. अगर हम फिजिकल फीचर्स के डिफरेंशिएट करें तो इंडिया का लैंडफॉर्म 6 फिजिकल डिवीजन में डिवाइडेड है. दे आर द नॉर्दर्न माउंटेन्स, द नॉर्दर्न प्लेन्स, द ग्रेट इंडियन डेजर्ट, द थार डेजर्ट और ग्रेट इंडियन डेजर्ट और द थार डेजर्ट. हम थार डेजर्ट को द ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी कहते हैं. द सदर्न प्लेटू, द कोस्टल प्लेन्स एंड द islands. Now as you can see this image in your books and in the PPT also, you can see in the map at the bottom side mountains are denoted with this light brown color and plains are denoted with this green color, plateaus with yellow and desert with this light orangish color. So you can see all these landforms and physical divisions are in India. You can see mountains, plains, plateaus, deserts, right? So India is a physically diversified country. Next is the northern mountains. The Himalayan range is a majestic chain of mountains
stretching across India, Bhutan, China, Nepal, Afghanistan and Pakistan. हम सभी को पता है कि हिमालयन रेंज कितनी ज़्यादा बड़ी है और कहाँ कहाँ तक स्ट्रेच हुई हुई है. लाइक ये ऐसा तो नहीं है सिर्फ इंडिया में ही है. दीज माउंटेन रेंजेस आर स्प्रेडिंग ओवर डिफरेंट कंट्रीज़. कौन कौन सी कंट्रीज़ तक ये पहुँचते हैं? इंडिया, भूटान, चाइना, नेपाल, अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान. इन इंडिया इट पासिस थ्रू द स्टेट्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम एंड अरुणाचल प्रदेश. इंडिया में कौन कौन सी स्टेट्स को कहाँ तक ये स्ट्रेच हो रखे हैं? जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम एंड अरुणाचल प्रदेश. सो यू ऑल शुड नो कि इंडिया में जो भी हमारा हिमालयन रेंज है वो कौन कौन सी स्टेट से पास होता है. द अप्रॉक्सीमेट लेंथ ऑफ द हिमालयन रेंज इज 2500 किलोमीटर्स. इट्स सच अ बिग नंबर, राइट? हिमालयन रेंज का लेंथ कितना है इंडिया में? 2500 किलोमीटर्स. वाइल द विथ वेरीज फ्रॉम 150 किलोमीटर्स टू 400 किलोमीटर. द हिमालयन रेंज इज इम्पॉर्टेंट टू इंडिया फॉर द फॉलोइंग रीजन्स. नाउ वॉट इज़ द इम्पॉर्टेंस ऑफ हिमालयन रेंज इन इंडिया? क्यों इम्पॉर्टेंट है इंडिया के लिए हिमालयन रेंज? लेट्स रीड. द हिमालयस एक्ट एज अ बाउंड्री वॉल ऑन द नॉर्दर्न बॉर्डर्स. हिमालयन रेंज किस तरह से एक्ट करती है? ये एक बॉर्डर की तरह एक्ट करती है जो हमें दूसरे कंट्री से सेपरेट करता है और हमें प्रोटेक्ट भी करता है, राइट? नेक्स्ट इज द हिमालयन रेंज ब्लॉक्स द मॉनसून विंड्स फ्रॉम क्रॉसिंग द नॉर्दर्न बॉर्डर, रिजल्टिंग इन हैवी रेनफॉल इन द नॉर्दर्न प्लेन्स. ये क्या करते हैं? जो मॉनसून विंड्स होती हैं ना, उन्हें भी स्टॉप करते हैं कि ये बॉर्डर को क्रॉस ना कर पाएँ. क्यों? अगर ये अगर क्रॉस कर लेंगे तो उससे हैवी रेनफॉल होगा हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स पे. इससे क्या सिचुएशन क्रिएट हो सकती है? फ्लड्स की, लैंडस्लाइड की, जो एक डिज़ास्टर है. सो हिमालयस प्रोटेक्ट अस फ्रॉम मॉनसून विंड्स क्रॉसिंग द नॉर्दर्न बॉर्डर. द डेंस फॉरेस्ट्स ऑफ दिस रेंज आर यूज्ड फॉर देयर वुड एंड फॉर प्रिपेयरिंग मेडिसिंस एंड अदर यूजफुल प्रोडक्ट्स. अब हिमालय पे बहुत ही घने जंगल होते हैं, डेंस फॉरेस्ट होते हैं, तो उससे हमें क्या मिलता है? वुड मिलता है. और हम लोग क्या मेडिसिन और बहुत सारे यूजफुल प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं हिमालयन फॉरेस्ट की हेल्प से. द रेगुलर सप्लाई ऑफ वाटर फ्रॉम द रिवर्स ओरिजिनेटिंग इन द हिमालयस इज यूज्ड फॉर एग्रीकल्चर एंड जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी. अब जो वाटर आता है कहाँ से आता है हमारे पास? रिवर्स से आता है ना. और रिवर्स कहाँ से आती हैं? हिमालयस के ग्लेशियर्स से. सो हमें वाटर कहाँ से मिलता है? हिमालयस से. और वो किस किस चीज़ में काम आता है? फॉर एग्रीकल्चर एंड प्रोड्यूसिंग इलेक्ट्रिसिटी. नेक्स्ट टॉपिक इज द नॉर्दर्न प्लेन्स. चिल्ड्रन, आई वॉन्ट यू ऑल टू रीड विथ मी एंड ओपन योर बुक्स ऑल्सो. कई बार होता है आप लोग बुक्स ओपन करके नहीं बैठते हो वीडियो देखते टाइम, तो उससे क्या होता है आप लोग उस टाइम चैप्टर को नहीं समझ पाते हो. सो दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर. सो काइंडली कीप योर बुक्स विद योर सेल्फ वाइल रीडिंग द चैप्टर विथ मी. सो आर नेक्स्ट टॉपिक इज द नॉर्दर्न प्लेन्स. द फ्लैट लैंड कवरिंग मोस्ट ऑफ नॉर्दर्न इंडिया इज नोन एज द नॉर्दर्न प्लेन्स. जो भी फ्लैट लैंड इंडिया को कवर कर रहा है, नॉर्दर्न एरिया को, उसे हम क्या कहते हैं? नॉर्दर्न प्लेन्स और द इंडो गैंगटिक प्लेन्स. इंडो गैंगटिक प्लेन्स भी इन्हें कहा जाता है. दे कवर एन एरिया ऑफ 3200 किलोमीटर इन लेंथ एंड 150 to 300 किलोमीटर इन विथ. इनका एरिया हमें यहाँ पर बताया गया है विच इज़ अबाउट 3200 किलोमीटर्स इन लेंथ एंड 150 to 300 किलोमीटर्स इन विथ. अ लार्ज नंबर ऑफ हिमालयन रिवर्स लाइक गंगा, यमुना,
Satluj, Kosi and Brahmaputra flow in the northern plains. इंडिया की जो बड़ी बड़ी नदियां हैं मतलब और जो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं जैसे कि गंगा, यमुना, सतलुज, कोसी एंड ब्रह्मपुत्र, ये कहाँ से फ्लो करती हैं? इसी नॉर्दर्न प्लेन से. दीज रिवर्स ब्रिंग फर्टाइल सॉइल कॉल्ड सिल्ट और एल्यूवियम विद देम फ्रॉम द हिमालयाज. ये नदियां क्या करती हैं? ये फर्टाइल सॉइल मतलब ये ऐसी सॉइल होती है जो बहुत ही रिच होती है मिनरल्स में और जो एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल होती है. ये नदियाँ अपने साथ ये सिल्ट और एल्यूवियम सॉइल को लेकर आती है. बिसाइड दिस द प्लेन्स एक्सपीरियंस प्लेंटी ऑफ रेनफॉल. ये नॉर्दर्न प्लेन्स में बहुत अच्छा रेनफॉल होता है विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर गुड एग्रीकल्चर. ऑल दीज फैक्टर्स फेवर एग्रीकल्चर हैंस मेकिंग इट द मोस्ट कॉमन ऑक्यूपेशन इन द नॉर्दर्न प्लेन्स. अब इस एरिया में अच्छी रेनफॉल होती है तो यहाँ का प्राइम ऑक्यूपेशन इज एग्रीकल्चर. एग्रीकल्चर मीन्स ग्रोइंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रॉप्स. The northern plains are thickly populated मतलब यहाँ पर खूब सारी लोग रहते हैं मतलब बहुत ही ज़्यादा यहाँ की क्या है जनसंख्या. In Hindi population is जनसंख्या. Number of people living in the villages, towns and cities are very large. मतलब इस northern plains में जितने भी towns, villages and cities हैं यहाँ पर बहुत सारे लोग रहते हैं. A good network of roads and railways covers this area and maintains connectivity. और इस area के अंदर proper road network है, railway network है, so it maintains a connectivity between two cities or more than that. Our next topic is the Great Indian Desert. You can see this image. हमें क्या दिख रहा है ये? एक बड़ा सा desert है, right? हम सब ने desert देखा है ना? इमेजेस में देखा होगा एंड वी ऑल हैव बीन वेंट ऑल्सो एंड राजस्थान इज ऑल्सो अ डेजर्ट एरिया. नाउ लेट्स रीड. द ग्रेट इंडियन डेजर्ट और द थार डेजर्ट कवर्स अ लार्ज एरिया ऑफ राजस्थान ऑल्सो नोन एज द डेजर्ट स्टेट ऑफ इंडिया. सो राजस्थान क्या है? इट इज़ अ डेजर्ट स्टेट ऑफ इंडिया. हाउएवर दिस डेजर्ट also spreads across Pakistan and some western parts of India like North Gujarat and small parts of South Haryana and Punjab. अब ये desert कहाँ कहाँ कौन कौन से states में मतलब cover करता है? It is spreading through to Pakistan and some western parts of India also like North Gujarat and small parts of Haryana and Punjab. Due to its widespread in the west, it is also called the western desert. क्योंकि ये हमारे इंडिया के वेस्टर्न पार्ट में लोकेटेड है सो हम इसे वेस्टर्न डेजर्ट भी कहते हैं. The climate of the western desert is very hot, very very hot and the during the day and cold at the night with temperatures ranging from 5 degree Celsius to 50 degree Celsius. अब जो desert area होता है वहाँ पर क्या होता है? At day time बहुत ज़्यादा गर्मी होती है मतलब it is very hot during the day and it is very cold at night. The hot and dry winds called loo blow in the desert region. Here very little rainfall takes place in trees in a year. Hence, keeping it barren and dry. इस एरिया में बहुत ही कम रेनफॉल होती है या फिर होती ही नहीं है तो ये barren होता है और dry land होता है. Mainly shrubs, thorny bushes and trees like date palms, kikar, babool and grasses grow in this region. Shrubs, thorny bushes, kikar, babool यही चीज़ें यहाँ पर grow होती हैं. Camels are an important asset for the people of Rajasthan. Okay, sorry.
asset for the people of Rajasthan. Camels are called the ship of the desert because they can move easily on sand and are used to transport the goods and people. हमने देखा है कि जो डेजर्ट एरिया होता है वहाँ पे कितने कैमल्स होते हैं, राइट? तो कैमल को क्या बोलते हैं? इट इज़ द शिप ऑफ द डेजर्ट, क्योंकि ये क्या करता है, ये जो भी गुड्स होते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने में हेल्प करता है, और ये इंसानों को भी एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हेल्प करता है. ऑल्सो डू यू नो दैट कैमल कैन सर्वाइव विद वेरी लेस अमाउंट ऑफ वाटर फॉर सो मैनी डेज. सो ऑल्सो इसलिए भी ये डेजर्ट में सर्वाइव कर पाते, क्योंकि अब वाटर इतनी ईजिली अवेलेबल नहीं होता है ना डेजर्ट में. बट कैमल इज़ दी ओनली एनिमल विच कैन सर्वाइव विदाउट वाटर फॉर फ्यू डेज और मोर. द पेनिनसुलर प्लेटो. द पेनिनसुलर प्लेटो इज मेड ऑफ टू पार्ट्स. अब जो पेनिनसुलर प्लेटो है उसके टू पार्ट्स हैं. फर्स्ट इज द मालवा प्लेटो and the second is the Deccan Plateau. Stretches from the south of the northern plains and extends till the southernmost tip of India. ये कहाँ से start होता है? South of the northern plains. Northern plains जहाँ पे end होते हैं वहाँ से peninsular plateau start होते हैं और कहाँ जाते हैं? एकदम southernmost tip of India तक. This region is the oldest part of the India, Indian subcontinent and is made up of volcanic rocks. ये सबसे oldest part है इंडिया का, और ये किससे बना हुआ है? Volcanic rocks से. Volcanic rocks क्या होती हैं? जो volcanic eruptions के time पे वो lava निकला होगा उससे जो भी rocks produce हुई होंगी बहुत साल लग के, वो क्या होता है? हमारा क्या peninsular plateau है वो. This plateau extends across 1600 kilometers from the north to south and 1400 kilometers from east to west. ये north to south का distance कितना है इसका? 1600 kilometers. और east to west का distance कितना है? 1400 kilometers. It is such a big distance. तो हमें पता चलता है ना इस distance को देख के कि इसका area कितना बड़ा है. It is surrounded by the Aravali Hills, the Rajmahal Hills, the Eastern Ghats and the Western Ghats. ये किन किन जगहों से surrounded है? Aravali Hills, Rajmahal Hills, Eastern Ghats and the Western Ghats. You can see the images of Aravali Hills and Rajmahal Hills in this, right? They are so beautiful. Now let's know the importance of Peninsular Plateau. मतलब क्यों important है Peninsular Plateau? Let's read. The Peninsular Plateau is rich in mineral sources like coal, iron, manganese, copper, bauxite, mica, chromium, limestone, etc. ये जो भी mineral resources हैं, coal, iron, manganese, copper, bauxite, mica, क्रोमियम, लाइमस्टोन, ये कहाँ पे पाए जाते हैं? पेनिनसुलर प्लेटो. एंड इट इज़ वेरी रिच इन इट. मतलब बहुत सारी माइंस हैं यहाँ पर कोल और आयरन की. इट इज़ कवर्ड विद द फर्टाइल ब्लैक लावा सॉइल. द सॉइल इज़ बेस्ट सूटेड फॉर ग्रोइंग कॉटन, ऑयल सीड्स, ग्राउंड नट्स एंड शुगर केन. यहाँ पर जो सॉइल होती है वो कौन सी है? फर्टाइल ब्लैक लावा सॉइल. जो कौन से क्रॉप्स ग्रो करने के लिए सूटेबल है? कॉटन, ऑयल सीड्स, ग्राउंड नट्स एंड शुगर केन. द फॉरेस्ट ऑफ द वेस्टर्न घाट्स हैव अ ग्रेट बायोडाइवर्सिटी. अब यहाँ पर जो फॉरेस्ट होते हैं उनमें बहुत ही ग्रेट बायोडाइवर्सिटी होती है. बायोडाइवर्सिटी मतलब यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स होते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्स, ट्रीज और फ्लोरा एंड फौना होता है. The forests of Western Ghats have a great biodiversity. Hydroelectricity generation is possible due to many rivers which originate in the peninsular plateau. Hydroelectricity generation क्या होता है? Electricity generation जो water से होता है. जब हम water से electricity को generate करते हैं उसे क्या कहते हैं?
हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। तो इस एरिया में जितनी भी रिवर्स फ्लो करती हैं पेनिनसुलर प्लेटो में, उनकी मदद से क्या होता है, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन बहुत अच्छा होता है। द इंडियन टूरिज्म इज़ एनहैंस्ड बाय अ नंबर ऑफ हिल स्टेशंस लाइक ऊटी, कोडाईकनाल, महाबलेश्वर, खंडाला, माथेरन एट्सेट्रा। इंडियन टूरिज़्म बहुत ही फेमस है और हिल स्टेशंस उसका बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है। सो इस पेनिनसुलर प्लेटो के अंदर काफ़ी हिल स्टेशंस हैं जैसे ऊटी, कोडाईकनाल, महाबलेश्वर, खंडाला, माथेरन। तो इससे क्या होता है, वहाँ का टूरिज़्म भी काफ़ी अच्छा होता है। नेक्स्ट इज़ द कोस्टल प्लेन्स एंड आइलैंड्स। इंडिया हैज़ अ वेरी लॉन्ग कोस्ट लाइन which extends to about 5,700 kilometers in length and 150 to 250 kilometers in width. इंडिया का जो कोस्ट लाइन है वो बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंडेड है और बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग है। तो उसका डिस्टेंस कितना है, 5,700 kilometers in length and in width it is 150 to 250 kilometers. And it starts from the Gulf of Kutch in the northwest to the Arabian Sea in the south. कहाँ से start होता है ये, जब हम इंडिया का मैप देखेंगे तो हमें नॉर्थ वेस्ट में दिखेगा गल्फ ऑफ कच्च। इट स्टार्ट फ्रॉम गल्फ ऑफ कच्च टू द अरेबियन सी इन द साउथ। हम सबको पता है ना अरेबियन सी कहाँ पर है, इट्स इन द साउथ। From Kanyakumari, which is at the southernmost tip of the mainland in Tamil Nadu, it stretches towards the north along the Bay of Bengal up to West Bengal. And next कौन सा हमारा जो दूसरा कोस्ट लाइन है, कहाँ से स्टार्ट होता है, कन्याकुमारी से स्टार्ट होते होते ये कहाँ तक जाता है, वेस्ट बंगाल तक। सो हमें दिख रहा है ना ये कितना लॉन्ग डिस्टेंस है। So Indian coastline is very long. The Andaman and Nicobar Islands are groups of islands in the Bay of Bengal. ये हमारे दो groups हैं islands के India के, the Andaman and Nicobar Islands. These groups together consist of 572 small islands. इन दोनों groups के islands को हम जब मिलाकर बताएंगे तो total है 572 small islands. Some of these islands were formed due to volcanic eruptions. The southernmost part of the Andaman and Nicobar island is called Indira Point. जो southernmost point है Andaman and Nicobar island का, उसे क्या कहते हैं, Indira Point. It is also the southernmost tip of the country. ये हमारी country का southernmost tip है. The barren island is the only active volcano in India and is located in the East Andaman. East Andaman mein barren island hai, wo active volcano hai. Active volcano is matlab wahan par still eruption is happening over there. Lakshadweep is a group of islands in Arabian Sea. Lakshadweep kahan located hai? It is located in the Arabian Sea. It is the smallest union territory of our country. It consists about 36 islands and out of these only 10 are inhabited by people. Lakshadweep mein in all kitne islands hain? 36. Jinme se sirf 10 islands pe log aa ja sakte hain ya fir wahan pe rehte hain. States and Union Territories. The school has many students in class 3. All do not belong to one section, but are divided into many sections. Discuss in class, why is it so? अब हमारे school में कितनी classes हैं? There is class nursery, then KG, prep, class 1, class 2, class 3, right? But हमारे सारे जो जितने भी groomies हैं, उनकी सबकी different classes हैं ना? सबके डिफरेंट सेक्शंस हैं, ऐसा तो नहीं है कि सारे बच्चे एक ही क्लास में पढ़ते हैं, हर ग्रूमी का डिफरेंट क्लास है। ऐसा क्यों होता है हम अब जानेंगे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे जो सारे ग्रूमीज़ हैं उनकी डिफरेंट एज है,
वो डिफरेंट क्लास में पढ़ते हैं, तो हर रूमी की डिफरेंट क्लास है। सिमिलरली इंडिया इज़ डिवाइडेड इंटू 29 स्टेट्स एंड 7 यूनियन टेरिटरीज। द कैपिटल ऑफ इंडिया इज़ न्यू दिल्ली। जिस तरह हमारे स्कूल में क्लासेस डिवाइडेड है ना, उसी तरह हमारे कंट्री इंडिया में भी सारे स्टेट्स डिवाइडेड हैं। कितने स्टेट्स हैं इंडिया में? 29 स्टेट्स एंड 7 यूनियन टेरिटरीज। नाउ लेट्स रीड द नेम्स ऑफ ऑल 29 स्टेट्स एंड 7 यूनियन टेरिटरीज टुगेदर। नाउ टेक आउट द पेज नंबर 75 इन योर बुक्स। यू कैन सी द टेबल, राइट? दिख रहा है आप सभी को? सो नाउ लेट्स रीड द स्टेट्स टुगेदर विथ मी। फर्स्ट इज आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश का कैपिटल इज हैदराबाद। सेकेंड इज अरुणाचल प्रदेश, कैपिटल ईटानगर। थर्ड असम, कैपिटल दिसपुर। फोर्थ गुजरात, कैपिटल गांधीनगर। फिफ्थ हरियाणा, कैपिटल चंडीगढ़। सिक्स्थ हिमाचल प्रदेश, कैपिटल शिमला। सेवेंथ जम्मू एंड कश्मीर, कैपिटल श्रीनगर। एट्थ झारखंड, कैपिटल रांची। नाइन्थ कर्नाटका, कैपिटल बेंगलुरु। टेंथ केरला, कैपिटल तिरुवनंतपुरम। इलेवेंथ मध्य प्रदेश, कैपिटल भोपाल। ट्वेल्थ महाराष्ट्र, कैपिटल मुंबई। थर्टींथ मणिपुर, कैपिटल इम्फल। फोर्टींथ मेघालय, कैपिटल शिलोंग। फिफ्टींथ मिजोरम, कैपिटल ऐज़वाल। सिक्सटींथ राजस्थान, कैपिटल जयपुर। सेवेंटींथ नागालैंड, कैपिटल कोहिमा। एटींथ उड़ीसा, कैपिटल भुवनेश्वर। नाइनटींथ पंजाब, कैपिटल इज चंडीगढ़। ट्वेंटीएथ बिहार, कैपिटल इज पटना। 21 छत्तीसगढ़, कैपिटल रायपुर। 22 गोवा, कैपिटल पनाजी। 23 सिक्किम, कैपिटल गैंगटॉक। 24 तमिलनाडु, कैपिटल चेन्नई। 25 तेलंगाना, कैपिटल हैदराबाद। 26 त्रिपुरा, कैपिटल अगरतला। 27 उत्तर प्रदेश, कैपिटल लखनऊ। 28 उत्तराखंड, कैपिटल देहरादून। 29 वेस्ट बंगाल, कैपिटल कोलकाता। सो ये थी हमारी 29 स्टेट्स। ग्रूमीज, यू ऑल हैव टू लर्न द नेम्स एंड द कैपिटल नेम्स ऑफ ऑल द स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज। नाउ लेट्स रीड द नेम्स ऑफ यूनियन टेरिटरीज। यू कैन गो टू द पेज नंबर 76। आप लोगों को दिख रहा है यूटी लिखा हुआ है इस मैप के नीचे। सो यूनियन टेरिटरीज के नेम्स क्या है? अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप, पुडुचेरी और पौंडीचेरी, दमन एंड दीव, दादरा एंड नागर हवेली, चंडीगढ़, न्यू दिल्ली और दिल्ली। दीज आर द यूनियन टेरिटरीज ऑफ इंडिया। सो हमने इस स्लाइड में मेंशन नहीं किया था यूनियन टेरिटरीज का नेम, बट यू हैव टू लर्न द नेम्स ऑफ दीज यूनियन टेरिटरीज ऑल्सो। Also refer to the flowchart given on page number 77 in your books. Okay, groomies. So I hope आप सभी को ये chapter अच्छा लगा होगा. Read the chapter twice for understanding it well. And stay tuned for the next chapter. Thank you.